हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। मैं अभय प्रताप और आप देख रहे हैं एपी ड्राइंग। तो प्यारे बच्चों, आज हम आपको सिखाएंगे कि 703 से आप कैसे बर्ड ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे आप लिखिए 7, आपको यहाँ पे लिखना होगा 7 ऐसे, यहाँ पे लिखिए 0 और यहाँ पे लिख दीजिए 3। आज इसकी हेल्प से आज हम आपको बर्ड बनाना सिखाएंगे। बहुत इजी है। करना क्या है आपको, पहले ये आप यहाँ से एक सीधी लाइन ड्रॉ करिए। ये हो गया। सीधी लाइन ड्रॉ करने के बाद यहाँ पे ऐसे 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 करने के बाद यहाँ पे मिला दीजिए। ये हो गया हमारा यहाँ तक। अब देखिए, आपको यहाँ 3 से जो है थोड़ा सा अंदर की तरफ जाना है। यहाँ पे जाइए, फिर इसको हम ऐसे अंदर की तरफ लेके आएंगे। ये हो गया। अब यहाँ से थोड़ा सा और अंदर लाइए, इसको भी थोड़ा सा अंदर लेके आइए। अब यहाँ से हम इसको ऐसे कर देंगे। ये हो गया। ये हो जाने के बाद अब आपको इसको हमें ऐसे यहाँ पे मिला देना है। ये हमने यहाँ तक तो मिला दिया। यहाँ से जो है ऐसे पंख ड्रॉ कर दीजिए। ये देखिए, ये हो गया बर्ड का पंख। यहाँ पे ऐसे मिलाइए, यहाँ पे ऐसे कर दीजिए, इसको ऐसे मिलाइए, फिर यहाँ पे इसका पैर बना दीजिए। ये देखिए, मैंने कई वीडियो में आपको पैर बनाना सिखाया है, बहुत ही ईजी है। यहाँ तक हो गया। ये ऊपर वाला ऐसे यहाँ पे ऐसे कर दीजिए, इसको यहाँ पे मिला दीजिए। ये हो गया हमारा बर्ड रेडी। इसके बाद बीच वाला थोड़ा सा डिज़ाइन बना दीजिए, यहाँ पर भी ऐसे ऐसे गोला कर दीजिए। तो बच्चों, अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आपका कोई भी सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट ज़रूर करिएगा।